मान लो आप ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हो और अचानक से आपका फोन नीचे गिर जाता है, उस वक्त आपको हड़बड़ाना नहीं है, कुछ ऐसा नहीं कर देना जिससे आपकी जान को खतरा हो। उस वक्त आपको क्या करना है कि हर रेलवे ट्रैक पे कुछ इलेक्ट्रिसिटी पोल्स होते हैं, उनके कुछ नंबर होते हैं, उसे नोट डाउन कर लेना। साथ ही साथ ट्रेन जिस स्टेशन पे है उस स्टेशन को भी नोट डाउन कर लेना। बाद में आपको आरपीएफ यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स को कॉल करना है। इसका नंबर हो सकता है 182 या 138। उसके बाद उन्हें सारी डिटेल दे देनी है, किस स्टेशन पे आपका फोन गिरा है, किस इलेक्ट्रिसिटी पोल पे किस नंबर पे आपका फोन गिरा। उसके बाद आपको अगले स्टेशन पे आरपीएफ आपके फोन को वापस लौटा देगी। आप इसे अपना आईडी दिखा के वापस ले सकते हैं। क्या आपको ये फैक्ट पता था? अगर पता था तो हमारे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिए। अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना मत भूलिए। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिए।